128. A steady value of 2.8. Figure 3.30. 3.1. Additional exercises. 3.14. The Earth's surface has a negative surface charge density of 10 to 9 cm2. The potential difference of 400 kV between the top of the atmosphere and the surface results due to the low conductivity of the lower atmosphere in a current of only 1800 A over the entire globe. If there were no mechanism of sustaining atmospheric electric. 2015-16, 20/01/2015. Current. Electricity. 129. Field, how much time, roughly, would be required to neutralize the Earth's surface? This never happens in practice because there is a mechanism to replenish electric charges, namely the continual thunderstorms and lightning in different parts of the globe. Radius of Earth equals 6.37 times 106 m. Okay, so this is our statement, right? So what we have to do, we have to find the time. Let us note down the data first. Currently, it's given 1800 ampere. Charge density, sigma, that is given 10 raised to the power minus 9 coulomb per meter square. Okay, then potential difference is 400 kilovolt. This is potential difference. Okay, yes, this is the data given and radius of Earth is also given. 6.37 into 10 raised to power 6. Okay, so in this case, we are to find the current flowing. So how we will do that? I is equal to Q by T we will use, and how you will find Q by using the formula of surface charge density, which is given charge over area. So Q is sigma into A. How can you calculate area of Earth, which is a sphere? 4 pi r square, radius of Earth is given to you. So using that, you can find area of Earth, which is spherical object. So area you will put here, sigma is given, you will find charge. This charge you will put here, current 1800 ampere you will put here, and find the time. Yes, solve for this. Hurry up, calculations. Hurry up, do the calculation. And see, in the previous question, आपका जो वो स्टोरेज बैटरी वाला क्वेश्चन था ना, उसमें करंट आपका आ रहा था E माइनस V ओवर R प्लस R, दैट वाज 7 एम्पीयर, एंड वोल्टेज ड्रॉप V इज इक्वल टू आई आर 7 इंटू 15.5, दैट वाज 108.5. ओके, नाउ व्हाट इज द नेट टर्मिनल वोल्टेज, वो जो 120 चार्जिंग के लिए यूज की थी ना, उसमें से आप ये माइनस कर दोगे, ठीक है, उसमें से आप ये माइनस कर दोगे. सो दिस इज योर नेट टर्मिनल वोल्टेज, ये आपका आंसर बने, ठीक है. प्रीवियस क्वेश्चन दैट वी वर डूइंग, उसका एंड पॉइंट लिख लीजिए. 120 में से आपने वो पोटेंशियल माइनस कर देना, आपका नेट टर्मिनल वोल्टेज आ जाए. ओके, नाउ सॉल्व फॉर दिस. फाइंड क्यू फर्स्ट ऑफ ऑल बाय सॉल्विंग एरिया, बाय पुटिंग एरिया हियर. Then find time. Excuse me, ma'am. मैम वो जो क्वेश्चन था स्टोरेज बैटरी वाला, अगर हम उसमें पहले ही नेट ईएमएफ निकाल लें 120 माइनस 8 करके, तो यस दैट आंसर आ, कोई प्रॉब्लम नहीं.
Okay, so you will be able to do this. I hope you will be doing this now. Only formula based question is there. We have to use different expressions and then just do the calculation. So I am going to share the next question. Yes. So next question is 15th question. 6 lead acid type of secondary cells, each of EMF 2 volt, internal resistance 0.015 ohm, are joined in series to provide a supply to a resistance of 8.5 ohm. What are the current drawn from the supply and its terminal voltage? So again, the same thing. You have to use current equal to NE. Series mein EMFs add hoti hain and internal resistance also gets added up. So R plus NR. Put in the values now. There are how many cells? 6 cells. Each of EMF 2 volt. External resistance is 8.5. Internal resistance is 0.015. So find current from here. And then you find potential difference, terminal voltage, V is equal to IR. This will be the A part. In the B part, a secondary cell after long use has an EMF of 1.9 volt, large internal resistance. What maximum current can be drawn from the cell? Very simple. Aapko ek cell ki EMF bhi hai, uska internal resistance diya hua hai. So what you are supposed to do? I maximum is maximum voltage, that is EMF of the cell over its internal resistance. They just want to tell you that this current would be able to start the motor of a car or not. Because 100 milliampere current is required to start the motor of a car at least. So then you can have a comparison and comment upon the result. Fine? चलिए तो ये हो गया आपका. लेट अस सी नेक्स्ट क्वेश्चन 16. टू वायर्स, एनी डाउट इन 15th क्वेश्चन? यस स्टूडेंट्स, एनी डाउट इन क्वेश्चन नंबर 15? ये एक बार ही देख लीजिए. आई विल स्टॉप शेयर, सी द बोर्ड वंस. मैं सेकंड पार्ट का बताना दोबारा, बी पार्ट का बताया आपने. क्यों आया ये बी पार्ट में? क्या बताया आपने? नहीं नहीं मैम, बी पार्ट में क्या बताया आपने? बी पार्ट में कुछ नहीं है, एक सेल की ईएमएफ दी है, उसका लार्ज इंटरनल रेजिस्टेंस दिया हुआ है. इफ इंटरनल रेजिस्टेंस इज लार्ज, एक्चुअली उसमें से लो करंट फ्लो करेगा, दैट वी कैन कैलकुलेट, दे हैव सेड कैलकुलेट दैट करंट. और फिर पूछा है कि वुड दिस करंट बी एबल टू स्टार्ट द मोटर ऑफ अ कार. तो क्योंकि रेजिस्टेंस बहुत लार्ज है तो करंट तो स्मॉल ही होगा, तो आपका आंसर नो ही आने वाला है. बिकॉज टू स्टार्ट द मोटर ऑफ अ कार एटलीस्ट 100 मिलीएम्पियर ऑफ करंट इज रिक्वायर्ड. तो यहाँ पे कितना आ रहा है वो देख लीजिए. ठीक है, 1.1.9 वोल्ट है और रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है? 380. कितना दिया हुआ है रेजिस्टेंस? 380 ओम. 380 ओम दिया मैम. बहुत लार्ज रेजिस्टेंस दिया हुआ है, 380. तो ये कितना मिली एम्पियर करंट आ रहा है यहाँ से? 0.005. उसको मिली में कन्वर्ट कर दीजिए, ये एम्पियर में है ना, उसको मिली एम्पियर में कन्वर्ट कर दो. ठीक है, तो आप देखोगे 100 मिली एम्पियर से बहुत बहुत स्मॉल होगा. सो योर आंसर विल बी नो, इट वोंट बी एबल टू स्टार्ट द मोटर ऑफ अ कार बिकॉज इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ द सेल ऑफ बैटरी used should be small. ठीक है, चलिए 16th question. Two wires of equal length, one of aluminium, other of copper, have same resistance. Which of two wires is lighter and hence explain why aluminium wires are preferred over overhead power cables? Densities are given, their resistivities and densities are given, relative densities are given. So first of all, we have aluminium on one side and copper on the other. Copper on the other side.
and their length is also same, resistance is also same. Which of the two wires is lighter, हमें ये निकालना. तो अगर इनका resistance same है, तो let us use the formula R is equal to rho L by A for aluminium. Resistance is same, resistivity is different, length is same, area is thickness is different. ठीक है. Now for copper we can write rho copper L area copper. So equate these two because resistance is same. Resistivities are given, but you will say that these things are not given. Ratio of areas is not given. So see what we do. Areas अगर नहीं given है तो कोई problem नहीं है. यहां से पहले तो ये L cancel out हो जाएगा आपका. So you have rho AL over rho copper is area of aluminium over area of copper. अब aluminium का area आप कैसे लिख सकते हो? Area can be written as volume की form में लिख लें इसको. हाँ, area को हम कैसे लिख सकते हैं? पाई आर स्क्वायर. अगर हम थिकनेस, हमें मास चाहिए ना. रेजिस्टिविटीज की रेशियो तो दी हुई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. एरिया को अगर आप कैसे लिखो कि आपका उसमें डेंसिटी आ जाए. हाउ कैन यू राइट एरिया कि उसमें डेंसिटी आ जाए, बताइए कैसे लिखेंगे? मास को वॉल्यूम इनटू डेंसिटी में. मास को वॉल्यूम इनटू डेंसिटी में. पर मास कहाँ है यहाँ पे? मास तो यहाँ पे है ही नहीं है ना. हाउ विल यू राइट? लेट्स लुक एट द क्वेश्चन वंस. हाँ, तो हाँ, रिलेटिव डेंसिटी इज गिवन है, लाइटर. मास निकालना है, ठीक है. पर पहले एरिया तो हमें एक्सप्रेस करना पड़ेगा ना उस टर्म्स में. तो एरिया को आप वॉल्यूम ओवर लेंथ लिख लो अगर, तो वॉल्यूम का मास इनटू डेंसिटी लिख लो. ठीक है, चलिए ऐसे करते हैं. तो एरिया को आप लिख सकते हो वॉल्यूम ओवर लेंथ. लेंथ तो आपकी कैंसिल आउट हो जाएगी. तो दिस इज सेम एज द रेशियो ऑफ वॉल्यूम्स आल्सो. रेशियो ऑफ एरियाज विल बी सेम एज द रेशियो ऑफ वॉल्यूम्स आल्सो. वॉल्यूम को अब आप लिखिए मास ओवर डेंसिटी. मास ऑफ एल्यूमिनियम ओवर डेंसिटी ऑफ एल्यूमिनियम. मास ऑफ कॉपर ओवर डेंसिटी ऑफ कॉपर. हाँ, अब देखो. तो सी हाउ आई हैव रिटन. एरिया को वॉल्यूम ओवर लेंथ लिखा. लेंथ सेम थी, कैंसल आउट हो गई. देन वॉल्यूम को मास ओवर डेंसिटी लिख दिया. वी आर टू फाइंड द रेशियो ऑफ देयर मासेस. अब रिलेटिव डेंसिटी दी हुई है. रिलेटिव डेंसिटी इज डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस ओवर डेंसिटी ऑफ वाटर. तो अगर हम उसको सीजीएस यूनिट में लें तो डेंसिटी ऑफ वाटर, वो तो मतलब जो भी आपने कन्वर्जन की, रिलेटिव डेंसिटी की रेशियो विल बी सेम एज द रेशियो ऑफ देयर ओन डेंसिटीज. तो रिलेटिव डेंसिटी है या डेंसिटी है, एक ही बात होगी. ठीक है, वो यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूट कर देते. सो लेट अस सी द क्वेश्चन अगेन एंड पुट द वैल्यू. चलिए. So rho AL is 2.63 into 10 raised to power minus 8, and rho of that is 1.72 into 10 raised to power minus 8. Density of aluminium is 2.7 and that is 8.9. So ये आपको ratio देगी mass of aluminium to mass of copper. So from here you can see which cables are lighter. So that's why एल्यूमिनियम केबल्स वो लाइटर आपको यहाँ पे प्रूव होगा कि एल्यूमिनियम केबल्स आर लाइटर. दैट मींस दिस रेशियो विल बी लेस देन वन. दिस रेशियो शुड कम आउट टू बी लेस देन वन. तो इससे प्रूव हो जाएगा एल्यूमिनियम इज प्रेफर्ड ओवर कॉपर बिकॉज एल्यूमिनियम इज लाइटर. मास कम आ रहा है इसका. सो फॉर ओवर हेड पावर केबल्स, ट्रांसमिशन केबल्स, एल्यूमिनियम इज प्रेफर्ड ओवर कॉपर. वैसे भी कॉपर काफी कॉस्टली है, तो कॉपर की वायर्स जो है वायरिंग नहीं हो सकती इतनी लार्ज एरिया के ऊपर. ठीक है,
चलिए, सो इज दिस क्वेश्चन क्लियर? यू विल फाइंड दिस रेशियो विल बी लेस देन 1. 2.7 ओवर 8.9 है, ऑब्वियसली दिस रेशियो इज लेस देन 1. ओके, प्रेफर कर लिया मैं एल्युमिनियम. हां जी गीतेश, हम एल्युमिनियम को क्यों प्रेफर करते हैं? क्या क्या हम एल्युमिनियम को क्यों प्रेफर करते हैं? वो क्रोजन की वजह से. एल्युमिनियम को यही रीजन है ना, हमने न्यूमेरिकल के थ्रू यही रीजन ही तो यहाँ पे क्लियर किया है कि एल्युमिनियम का मास डेंसिटी कम है, इसका मास कम, लाइटर है कॉपर के कंपैरिजन में. एल्युमिनियम केबल्स काफी लाइटर पड़ते हैं, तो ओवरहेड ट्रांसमिशन के लिए लाइटर मटेरियल प्रेफर्ड होता है. ठीक है, ओके मैम. ओके, सो लेट अस सी नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. Yes, 16th ho gaya, 17th. What conclusion can you draw from following observation on a resistor made of alloy magnesium? So Ohm's experiment ki observations di hui hai, current and voltage readings have been given to you. You are to predict. So what you can do is, you can divide voltage over current, VI ratio leke resistance nikaliye, and you check whether this resistance is same or not. Agar same aa raha hai, to that means the magnesium will be an ohmic conductor. अगर सेम नहीं आ रहा है तो दैट वुड मीन दैट मैग्नेनियम इज नॉन ओमिक कंडक्टर. तो कोई रैंडमली टू वैल्यूज चूज करिए, डिवाइड करके टेल मी वेदर द रेशियो इज कांस्टेंट और नॉट. सो टेक द रेशियो आर इज इक्वल टू वी ओवर आई. बताइए यस, पिक टू वैल्यू, डिवाइड एंड टेल मी व्हाट इज द रेजिस्टेंस यू आर गेटिंग. Randomly pick any two value. Say choose first value. ठीक है, choose first value and उसी के opposite ये दूसरी value choose कर लो. Same आ रही है. Same आ रही है. So we can say that magnesium is an ohmic conductor. We can say that magnesium is an ohmic conductor. Okay, so after that, 18 and 19 are small, small conceptual. All the answers are given at the back. Let us come to question number 20, A part. Given small n resistors, each of resistance R, how will you combine them to get maximum, minimum effective resistance? Yes, how we can get connect them to get the maximum resistance? Yes, students? Series or parallel? Series and minimum parallel. Parallel. What is the ratio of maximum to minimum resistance? We have to find the ratio of maximum to minimum resistance also. Chalo karo ye isko solve aur bataiye kya aayega. Solve kariye and tell me what do you get. Let me take your attendance. So in this case, you have to find resistance. So there are n resistances, each of value R, capital R. So in series, let us say that the resistance is, equivalent resistance is, chalo RS hi le lo, that is NR ho gaya. Parallel mein, when n resistances, each of same value, capital R will be connected in parallel, 1/1 karke aapka kya aa jayega? R over N. If there is any doubt in this point, किसी को नहीं समझ लगा हो ये कैसे आया? Actually, I have written in series R plus R N times. N times हम add करेंगे, तो कितना आ जाएगा? N R. और parallel में what I have done? 1/RP is 1/R N times. So 1/RP is N by R, RP is R by N. So this is how we get it. आपने 10th में वैसे ही ये काफी अच्छे तरह से किया हुआ है. So what is the ratio of maximum to minimum resistance? You have to find this ratio out. R gets cancelled and this ratio comes out to be
n square. So answer to A part is n square. All right, is this part clear to you? Let us do the next part now. B part, given resistances of 1, 2, 3 ohm, how will you combine them to get equivalent resistance of 11 by 3, 11 by 5, 6 and 6 by 11? Aap dekho, three resistances, jitne possible combinations bante hain, sabhi bana lijiye. First you connect all the three resistances in series. Kitna aa jayega? 1 plus 2 plus 3, 6 ohm, third case aa jayega. ठीक है, अब आप तीनों को पैरेलल में कनेक्ट करिए. तो 1 ओवर आर इज 1 ओवर 1 प्लस 1 ओवर 2 प्लस 1 ओवर 3, 6 बाय 11, फोर्थ पार्ट आ जाएगा. नाउ यू कनेक्ट 2 इन सीरीज एंड थर्ड 1 इन पैरेलल, देन यू कनेक्ट 2 इन पैरेलल एंड थर्ड 1 इन सीरीज, तो आपके ए और बी पार्ट भी आ जाएंगे. सो लेट अस ट्राई हियर. 1, 2 एंड 3 ओम के रेजिस्टेंसेस हैं हमारे पास. So we can connect like this, or we can connect like this. ठीक है, 1, 2, 3, 1, 2, 3. तो देखते हैं क्या आता है आपका आंसर. सो 1 plus 2 is 3, 3 over 3 इसका कितना आ जाएगा? 1.5. 1.5 वाली कोई ऑप्शन है कि नहीं है? अगर 1 और 2 है तो 1 into 2 over 1 plus 2 आपका ये आ गया 2 by 3. 2 by 3 plus 3 that is 11 by 3 ओम. एक तो आई थिंक आंसर आ गया आपका उसमें से. सो अगर ये नहीं आया तो दैट मीन्स आपका 2 और 3 वाला जो है वो सीरीज में होगा और 1 वाला मे बी इन पैरेलल होगा. ये ट्राई करके देख लीजिए. 2 plus 3 5, 5 into 1 over 5 plus 1, 5 by 6. So I think you got all the answers now. So you can try out different combinations and find the answers accordingly. Right? C part, find equivalent resistance of these networks. You know, 10th में ये आप लोगों ने 10th में किए थे ये वाले क्वेश्चन. तो A part देखिए, solve for resistance of 1 unit. ऊपर वाले दो 1 plus 1 2 और नीचे वाले दो 2 plus 2 4, 2 and 4 इन पैरेलल. तो कितना आ गया? 2 into 4 over 2 plus 4, 4 by 3 आ गया 1 unit का. सच 4 units आर देयर कनेक्टेड इन सीरीज. तो 4 into 4 by 3 आपके पहले कॉम्बिनेशन का आंसर है 16 by 3 ohm. इज दैट करेक्ट? यस स्टूडेंट्स, ए पार्ट क्लियर है आपको? ये वाला ए पार्ट क्लियर है बच्चे? इससे यस और नो? यस मैम. मैम ये एंड से स्टार्ट किया आपने? यस, ये एंड से स्टार्ट किया आपने. मैंने ये कहा जहां से मर्जी स्टार्ट कर लो, और ऑल द 4 units आर आइडेंटिकल, और एक के बाद एक वो सब चारों एंड टू एंड लगे हुए हैं सीरीज में. एक यूनिट का 4 by 3 आया तो 4 by 3 plus 4 by 3 plus 4 by 3, 16 by 3 ohm आ गया आपका. Is that okay now, girls? Is that clear, girls? हाँ जी बोलो बच्चे, ये say yes or no, is that clear? Okay. अब B part पे देखिए, ये और कुछ नहीं है, बस 5 resistances. 5 R. एक ही वायर को फोल्ड किया हुआ है, इसको खोल दीजिए. All the 5 R in series, 5 R, R plus R plus R plus R plus R, 5 R. ये infinite network वाला question हमने similar किया था ना ऐसा before vacation extra classes में. अब आप ये try करिए. Yes, infinite network. तो एक unit draw करके बाकी सारे unit जो है उसका resistance parallel में connect कर दीजिए, और पूरे circuit का resistance भी उतना ही लीजिए R. So find the current drawn from 12 volt supply with internal resistance 0.5 ohm by infinite network shown. Each resistor has 1 ohm resistance. So ye jo current vagera wo to baad mein karenge, pehle equivalent resistance nikaliye of this infinite network. Can you try? You have to start from the right end. Aapke right side pe A aur B point diye hue hain. So see how you can draw the network.
इक्विवेलेंट नेटवर्क दिस इज योर ए पॉइंट दिस इज योर बी पॉइंट एंड दिस इज वन मिनिमम यूनिट एक मिनिमम यूनिट हमने ड्रॉ कर लिया विच इज बीइंग रिपीटेड ओवर एंड ओवर ठीक है तो बाकी का सारा रेजिस्टेंस ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस यहाँ पे पैरेलल में लगा दीजिए आर और इस सारे का भी रेजिस्टेंस आर ठीक है तो कितना हो गया ये दोनों पैरेलल में सो आर इज इक्वल टू आर इन टू वन ओवर आर प्लस वन मीन्स आर ओवर वन प्लस आर दिस इज आर ओवर वन प्लस आर ऑल राइट अब उसके बाद ये इसके साथ सीरीज में होगा प्लस वन प्लस वन इज दिस इक्वेशन क्लियर सी क्लोजली इज दिस इक्वेशन क्लियर टू यू यस चलिए इसको फाइंड करिए फिर एक क्वाड्रेटिक बन जाएगी वहां से आपका एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आ जाएगा ये ठीक है सो आर is equal to r over 1 plus r plus 2 तो पहले इधर LCM ले लो r plus 1 plus r over 1 plus r तो ये बन गया आपका r is equal to 2r plus 1 over 1 plus r so 2 plus r square r plus r square ये cross multiply कर रही हूँ equal to 2r plus 1 So your quadratic is r square minus r minus 1 equal to 0. This is your quadratic. R square minus r minus 1 equal to 0. So I think आपके ये जो roots हैं वो whole number नहीं आएंगे. ठीक है? आपके roots whole number नहीं आएंगे यहाँ पे. अब कैसे निकालते हैं? Determinant निकालते हैं. Minus b प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी ओवर टू ए पता है ना कैसे रूट्स निकालेंगे इसके हम ये देखिए एक्सक्यूज मी मैम हाँ जी बोलो मैम वो हमने वो प्लस में जो किया वो टू आर प्लस टू नहीं बनना फिर वो थ्री आर बन जाएगा यहाँ पे स्टार्टिंग में यहाँ से यहाँ पे टू आएगा टू आर टू प्लस टू आर करके वो थ्री आर प्लस टू बन जाएगा आर प्लस टू प्लस टू आर तो ये टू प्लस थ्री आ जाएगा यही कह रहे हो आप हाँ जी मैम टू प्लस थ्री आर एक मिनट दोबारा से करते हैं ये है ना इक्वेशन हाँ ये इक्वेशन है ना आपकी तो ये आ गया आर प्लस टू आर हाँ ओवर वन प्लस आर सो आर इंटू वन प्लस आर इज थ्री आर प्लस टू आर प्लस आर स्क्वेर इक्वल टू थ्री आर प्लस टू सो आर स्क्वेर माइनस टू इक्वल टू जीरो ये आ गया आप हाँ यस मैम इसको ऐसे सॉल्व करिए माइनस बी मैम ने मैम वो आर का कॉमन भी तो ले सकते थे क्या ले सकते हैं दो आराम से मैम ये तो आराम से सॉल्व हो जाएगा ना आर स्क्वायर माइनस टू आर प्लस आर माइनस टू करके आपके फैक्टर्स क्या बने मैम एक बना आर स्क्वायर माइनस टू आर प्लस आर माइनस टू तो फिर उसके बाद आर माइनस टू इज इक्वल टू जीरो एक बना और आर प्लस वन इज इक्वल टू जीरो एक बना तो आर तो फिर वो टू वाले को ले ले टू आ जाएगा मैम माइनस वन तो नहीं आएगा टू और माइनस वन हाँ माइनस वन इज नॉट पॉसिबल तो आपका आर आ गया टू ठीक है हाँ जी आर इज टू आपका आर यहाँ से आ गया टू यस ऑल अदर्स हैव आल्सो सॉल्व अदर्स हैव आल्सो सॉल्व स्टूडेंट्स कोई डाउट इस इक्वेशन को सॉल्व करने में ये देख लीजिए एक बारी So R is equal to 2 ohm. मैं वो डिटरमिनेंट मेथड लगा के कर लो इससे मेरी बनी नहीं ठीक नहीं है ये हाँ जी मैं मेरे ख्याल से ठीक नहीं है ये वाली ना ठीक नहीं है मेरी शायद डिटरमिनेंट मेथड से ठीक लगेगी एक मिनट मैं वही फैक्टर बना के देखती हूँ ना
आपका टू आना चाहिए और इसको कैसे स्प्लिट करोगे, ये तो माइनस आर आएगा, ये तो हुआ ही नहीं। हाँ जी मैम वही कह रहा था मैं, गलत आपको डिटर्मिनेंट से ही करना पड़ेगा। चलिए कल आप सॉल्व करके रखिए, आई लास्ट यू द आंसर।